साल होता है 2055, जहां शिकागो में हमें कंपनी को दिखाया जाता है जिसका नाम सफारी है। इस कंपनी का काम है दुनिया के अमीर लोगों को टाइम ट्रैवल करके पास्ट में ले जाना, यानी कि उस वक्त में जब डायनासोर जिंदा थे और वो खत्म ही होने वाले थे। उस वक्त में जाकर अमीर लोग डायनासोर्स का शिकार करते हैं, लेकिन इन अमीर लोगों से उन्हीं डायनासोर्स का शिकार करवाया जाता है जो कुछ ही देर में ज्वालामुखी के फटने से मरने वाले हैं। ये अतीत में कोई भी बदलाव नहीं कर सकते। अगर इन्होंने कुछ गलती की तो वर्तमान में यानी कि प्रेजेंट में बहुत कुछ बदल जाएगा। इस टीम में ट्रेविस नाम का एक आदमी होता है जो बताता है कि कब और किस डायनासोर को मारना है। ट्रेविस अब कुछ अमीर लोगों को टाइम ट्रैवल करके मिलियंस ईयर पीछे ले जाता है, जहां पर बहुत सारे डायनासोर्स हैं। उनके सामने डायनासोर्स होते हैं, लेकिन जब ट्रेविस बोलता है तभी उस डायनासोर के ऊपर गोलियां चलाई जाती है, जिससे डायनासोर मारा जाता है। इसके बाद ये सब के सब पूरी सावधानी से टाइम ट्रैवल करके वापस अपने वक्त में यानी कि सन 2055 में वापस आ जाते हैं। इन्हें इस बात का खास ध्यान रखना होता है कि ये पास्ट से कोई भी चीज़ प्रेजेंट में नहीं ला सकते, इससे पूरा का पूरा इकोसिस्टम बिगड़ जाएगा। अब जो इस कंपनी का सीईओ है वो रात को एक पार्टी देता है जिसमें वो उस रिकॉर्डिंग को चलाता है जिसमें सब के सब पास्ट में गए थे और उस डायनासोर को मारा था। दरअसल इसी तरह से वो अपने क्लाइंट्स को अट्रैक्ट करता है। तभी यहाँ पर सोनिया नाम की एक लड़की आ जाती है जो पहले इसी कंपनी में काम किया करती थी। वो सबके ऊपर वाइन फेंकती है और सीईओ से कहती है कि तुम्हें इस प्रोग्राम को बंद करना होगा, इससे तुम पूरी दुनिया को खतरे में डाल सकते हो। लेकिन सीईओ उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता। यहाँ पर ट्रेविस भी होता है जो सोनिया को अपने साथ ले जाता है। दरअसल सोनिया ने ही इस मशीन के सॉफ्टवेयर को बनाया था, लेकिन इस कंपनी के सीईओ ने पूरे सॉफ्टवेयर को, पूरी मशीन को अपने नाम पर पेटेंट करवा लिया। उसने सोनिया को धोखा दिया। सोनिया ट्रेविस से कहती है कि पास्ट में ट्रैवल करना बहुत खतरनाक है, इससे हम अपने प्रेजेंट को, फ्यूचर को खतरे में डाल सकते हैं। तुम्हें मेरा साथ देना चाहिए, हमें इस टाइम ट्रैवल सफारी को रोकना होगा। ट्रेविस दरअसल एक साइंटिस्ट है। वो कहता है कि मैं पास्ट में ट्रैवल इसलिए करता हूँ ताकि जो जानवर, जो बड़े बड़े जीव लुप्त हो गए हैं, मैं उनके डीएनए को समझ सकूं। दरअसल ऐसा करके वो एक बार फिर से उन जानवरों को रिक्रिएट करना चाहता है जो इस दुनिया से लुप्त हो गए। सोनिया कहती है कि ये बहुत खतरनाक हो सकता है, लेकिन ट्रेविस उसकी बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देता। अगले दिन 2 और लोग आते हैं जिन्हें टाइम ट्रैवल करके पास्ट में जाना है और डायनासोर को मारना है। उन्हें पूरी तैयारी करवाई जाती है। ये सब के सब टाइम मशीन से पास्ट में हजारों साल पीछे पहुंच जाते हैं। यहाँ पर इन्होंने एक खास तरह का ट्रैक बना रखा है। ये उसी ट्रैक के ऊपर चलते हैं और अब जब डायनासोर इनके सामने आता है तो ट्रेविस की गन काम नहीं करती। दरअसल एक एम्प्लॉय की गलती की वजह से लैब में ट्रेविस की गन के ऊपर एक लिक्विड गिर गया था, जिस वजह से उसकी गन काम नहीं कर रही होती। लेकिन उसका जो साथी होता है वो उसकी गन को फिक्स कर देता है और उस वक्त जब डायनासोर ट्रेविस की ओर बढ़ रहा होता है, ट्रेविस को उसकी गन दे देता है, जिस गन से ट्रेविस डायनासोर को खत्म कर देता है। इसके बाद ये टाइम ट्रेवल करके वापस अपने वक्त में यानी कि सन 2055 में लौट आते हैं। इनके जो दोनों क्लाइंट्स होते हैं वो बहुत ज्यादा गुस्से में होते हैं क्योंकि उनकी जान जा सकती थी, लेकिन सीईओ कहता है कि ये एक एडवेंचर था, इसीलिए दोनों के दोनों शांत हो जाते हैं। और अब रात को अचानक से पूरे शहर की लाइट चली जाती है। जल्दी लाइट वापस आ जाती है। ट्रेविस भी अपने घर आ जाता है, लेकिन आज उसे गर्मी ज्यादा लग रही होती है और अगली सुबह होने तक टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ट्रेविस देखता है कि समंदर में बहुत सारी मछलियां अपने आप ही मर गई, साथ ही उसका जो घर के अंदर प्लांट होता है वो अपने आप ही खिल गया होता है। ट्रेविस इन सब बातों को अवॉइड करके अपनी लैब में आ जाता है। आज उसे सफारी पर यानी कि टाइम ट्रैवल पर कुछ और लोगों को लेकर जाना है। ये सब के सब टाइम ट्रैवल करके हजारों साल पीछे पहुंच जाते हैं, उसी वक्त में जब इन्होंने डायनासोर को मारा था। लेकिन ट्रेविस ये देखकर हैरान होता है कि वहां पर एक दिन पहले जिस डायनासोर को इन्होंने मारा था उसकी बॉडी अब भी होती है, जबकि उसकी बॉडी को यहाँ पर नहीं होना चाहिए था। सामने पहाड़ पर एक बहुत बड़ा ज्वालामुखी होता है जो अब फट जाता है। ये सब के सब अपनी जान बचाकर टाइम ट्रैवलिंग मशीन से वापस अपने वक्त में लौट आते हैं। इन्हें समझ में आ जाता है कि मशीन में या वक्त में कुछ न कुछ गड़बड़ हुई है। दरअसल जिस वक्त में आज ये पहुंचे थे ये अपने वक्त से थोड़ा सा आगे थे, इन्हें कुछ वक्त पहले पहुंचना चाहिए था। सीईओ तय करता है कि जब तक इन्हें प्रॉब्लम का पता ना चल जाए तब तक कोई भी टाइम ट्रैवल नहीं करेगा। अब ट्रेविस जब अपने घर वापस आ रहा होता है तभी अचानक सामने की सड़क धंस जाती है। गड्ढे में उसकी गाड़ी गिरने से बच जाती है और अब गाड़ी से उतरकर जब ट्रेविस गड्ढे के अंदर देखता है तो वहां पर बहुत बड़ी बड़ी जड़ें होती है।
ट्रेविस को शक होता है कि जो इन्होंने एक दिन पहले टाइम ट्रेवल किया था, हो सकता है कि ये उसी की वजह से बदलाव हो रहे हों, क्योंकि सोनिया ने उसे कहा था कि पास्ट में टाइम ट्रेवल करना उनके प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए खतरा हो सकता है। ट्रेविस अब सोनिया से मिलने उसके घर जाता है। सोनिया उसे ऊपर ले जाती है, जहां से वो उसे पूरा शहर दिखाती है। ट्रेविस देखता है कि शहर पहले से बदल चुका है। तभी ये देखते हैं कि सामने से एक वेव आ रही है। ट्रेविस ने इस तरह की वेव को कभी नहीं देखा। सोनिया बताती है कि ये टाइम वेव है, ये एक दिन पहले भी आई थी और इसीलिए पूरे शहर की लाइट चली गई थी। जैसे जैसे वेव्स आएंगी पूरी दुनिया बदल जाएगी। ये तुम्हारे टाइम ट्रेवल करने की वजह से हो रहा है। और जैसी वेव इन्हें हिट करती है, ट्रेविस ऊपर से नीचे गिर जाता है और अब इनके घर में बहुत सारे कीड़े मकोड़े आ जाते हैं। उनसे बचने के लिए इन दोनों को ऊपर से नीचे कूदना पड़ता है, पर ये एक पेड़ पर अटक जाते हैं। ये पेड़ आज से पहले यहाँ पर नहीं था। दरअसल दूसरी टाइम वेव आने के बाद दुनिया और भी बदल चुकी है, लेकिन ट्रेविस को अब भी यकीन नहीं होता। सोनिया उसे बताती है कि धीरे धीरे पेड़ पौधे बदलेंगे, इसके बाद जानवर, और हो सकता है कि इंसान भी बदल जाएं या हमेशा के लिए इस दुनिया से लुप्त हो जाएं। अब सोनिया और ट्रेविस लैब में वापस आ जाते हैं, जहां पर ये तय करते हैं कि ट्रेविस को टाइम ट्रेवल मशीन से ये उस वक्त में भेजेंगे जब वो 2 बिजनेसमैन के साथ डायनासोर को मारने के लिए गया था और उसकी गन खराब हो गई थी। इन्हें पूरा यकीन है कि उसी वक्त में कुछ गड़बड़ हुई है, क्योंकि अगले दिन जब ये उस वक्त में गए थे तो वहां पर डायनासोर की बॉडी थी, जबकि उसकी बॉडी को वहां पर नहीं होना चाहिए था। और अब ट्रेविस को टाइम ट्रेवल करके पास्ट में, अतीत में भेजा जाता है, लेकिन गलती से वो दूसरे वक्त में पहुंच जाता है, जहां पर उसके सामने नेटिव अमेरिकन्स आते हैं। और तभी वो सामने देखता है कि टाइम वेव आ रही है। दरअसल पास्ट में जो गलती इन्होंने की थी वो पूरी तरह से दुनिया को हर एक वक्त में बदल रही है। इससे पहले कि टाइम वेव उसे हिट करे, वो यहाँ से निकलना चाहता है। वो अपने टाइम पोर्टल के अंदर आ जाता है, पर जब वो पास्ट और प्रेजेंट के बीच में होता है, ठीक उसी वक्त टाइम वेव उसे हिट करती है, जो कि लैब के अंदर भी आ जाती है। और अब लैब भी पूरी तरह से बदल चुकी है। सोनिया को समझ में आ जाता है कि टाइम वेव की वजह से वो ट्रेविस को सही वक्त में नहीं भेज पाई, और अब उसे अगर उसे सही वक्त में भेजना है तो उसे अपनी मशीन को, सॉफ्टवेयर को मॉडिफाई करना होगा। वो अपने काम में लग जाती है। साथ ही उस रिकॉर्डिंग को भी देखते हैं जिसमें ट्रेविस 2 बिजनेसमैन के साथ पास्ट में गया था। दरअसल एक गलती को ढूंढना चाहते हैं और इन्हें पता चलता है कि जब ये वापस आए थे तो इनका वेट 1.2 ग्राम बढ़ गया था, जिसका मतलब ये है कि अतीत से ये किसी चीज को अपने साथ प्रेजेंट में लाए हैं और इसी वजह से पूरी दुनिया बदल रही है। ये उस चीज को ढूंढने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन इन्हें कुछ पता नहीं चलता। और अब सोनिया समझ जाती है इनके जो 2 क्लाइंट्स थे वो उन्हीं के कपड़ों में है। इन्हें उन तक पहुंचना होगा ताकि ये पता लगा सके कि वो कौन सी चीज है जिससे पूरी दुनिया बदल गई। साथ ही वो ये भी कहती है कि वो टाइम ट्रेवल करके ट्रेविस को 1 साल पहले भेजेगी, जब किसी तरह का कोई भी टाइम वेव नहीं आया था, और वहां से स्लिंग शॉट के जरिए वो उसे डायनासोर्स के वक्त में भेज देगी। लेकिन ऐसा करना बहुत मुश्किल है और अब सबसे पहले ये उन 2 क्लाइंट्स के घर जाना चाहते हैं, इसीलिए इन्हें लैब से बाहर निकलना पड़ता है। ये देखते हैं कि बाहर की दुनिया पूरी तरह से बदल चुकी है। यहाँ चारों तरफ बड़े बड़े पेड़ हैं और तभी एक पेड़ की जो बेल होती है वो इनके एक साथी को अपने आप में जकड़कर अपने कांटों से उसे पूरी तरह से पैरालाइज कर देती है, जिस वजह से उसे चलने में बहुत प्रॉब्लम हो रही होती है। तभी इनके सामने अजीब सा एक क्रिएचर आता है, जिसका नीचे का शरीर तो डायनासोर जैसा होता है और ऊपर का शरीर बबून जैसा। वो इनके एक डॉक्टर साथी के ऊपर हमला करके उसे अपने साथ ले जाता है। ट्रेविस उसे बचाने के लिए उसके पीछे जाता है। वो गोलियां चलाकर डॉक्टर को बचा तो लेता है, लेकिन अब उसी जैसा एक और क्रिएचर आ चुका है। ये भागकर वापस आ जाते हैं, जहां पर इनका जख्मी साथी भी है, जिसके पैर पैरालाइज हो चुके हैं। वो कहता है कि तुम यहाँ से जाओ, मैं इन क्रिएचर्स को रोकता हूँ। हालांकि ट्रेविस ऐसा नहीं करना चाहता, लेकिन वो जानता है कि इसके अलावा इनके पास कोई रास्ता नहीं है। ये सब के सब यहाँ से निकल जाते हैं और इनका जो साथी होता है वो अपना बलिदान देकर उन क्रिएचर्स को वहां पर रोक लेता है। और अब ये उन क्रिएचर का सामना करते हुए अपने पहले क्लाइंट के घर पर पहुंच जाते हैं, जहां पर ये उसके कपड़ों को स्कैन करते हैं, लेकिन उसके कपड़ों में कुछ नहीं होता। ये समझ जाते हैं कि अब इन्हें दूसरे क्लाइंट के घर पर जाना होगा। वहीं इन्हें पता चल सकता है कि पास्ट से कौन सी चीज ये अपने साथ प्रेजेंट मिलाए थे, जिस वजह से सब कुछ बदल गया। ये उस जगह पहुंच जाते हैं
जहां पर उसका सूट इन्हें मिल जाता है। और जब इस सूट को स्कैन करते हैं तो इन्हें पता चलता है कि दूसरे क्लाइंट के शूज में एक बटरफ्लाई है, जिस बटरफ्लाई को वो अपने साथ पास्ट से प्रेजेंट में ले आया था। और एक यही वजह होती है कि यहाँ दुनिया में हर कुछ बदल रहा है। अब इन्हें पता है कि इन्हें पास्ट में जाकर क्या करना है। दरअसल पास्ट में जाकर ट्रेविस को अपने क्लाइंट को उस बटरफ्लाई को दबाने से बचाना होगा, ताकि वो उसके साथ प्रेजेंट में ना आए और सब कुछ पहले जैसा हो जाए, जिसके लिए इन्हें लैब में वापस जाना होगा ताकि ट्रेविस को टाइम ट्रेवल करके पास्ट में भेजा जा सके और वो उस इवेंट को रोके जब उनके क्लाइंट ने बटरफ्लाई को अपने पैर से दबा दिया था। ये गाड़ी से वहां से निकल जाते हैं और अब बहुत बड़े बड़े बैट्स इनका पीछा करते हैं, जो इनके एक साथी को उठाकर भी ले जाते हैं। और तभी एक बार फिर से टाइम वेव हिट करती है, जिससे इनकी गाड़ी हवा में उड़कर सीधा उस जगह पहुंच जाती है जहां पर इनकी लैब है। ये लैब के अंदर जाते हैं जहां पर इनकी जो टाइम मशीन होती है वो पानी के नीचे डूबी हुई है, जिसका मतलब ये है कि ये उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। सोनिया इस टाइम मशीन के हार्डवेयर को ले लेती है, जिसके अंदर पूरा डेटा है, और ट्रेविस को बताती है कि पास ही की यूनिवर्सिटी की लैब में पार्टिकल्स को एक्सेलरेट करने की मशीन है, जिस मशीन से मैं तुम्हें टाइम ट्रेवल करवा के पास्ट में भेजने की कोशिश कर सकती हूँ। और अब ये तीनों के तीनों यहाँ से यूनिवर्सिटी की तरफ निकल जाते हैं। ये एक सबवे से जाते हैं, जो कि एक ट्रेन का रूट है। यहाँ पर पानी भर चुका है और तभी पानी का एक बहुत बड़ा क्रिएचर इनके साथी के ऊपर हमला करके उसे अपने साथ ले जाता है। पानी में यहाँ पर और भी दूसरे क्रिएचर्स हैं, लेकिन उनसे बचकर किसी तरह से बाहर निकल जाते हैं। इनके सामने यूनिवर्सिटी है। ये भागकर यूनिवर्सिटी के अंदर चले जाते हैं और हमें यूनिवर्सिटी के बाहर उन्हीं अजीब से क्रिएचर्स को दिखाया जाता है, जिनका धड़ तो डायनासोर जैसा है और चेहरा बबून जैसा। ये सब के सब इन दोनों के ऊपर हमला करने के लिए आए हैं, लेकिन वो दोनों अंदर से दरवाजों को बंद कर देते हैं और लैब में पहुंच जाते हैं, जहां पर वो उस हार्ड ड्राइव को, जिसके अंदर पूरा डेटा है, मशीन के साथ अटैच कर देती है। और अब ट्रेविस चेयर पर बैठ जाता है। दरअसल यहाँ से ट्रेविस को वो उस वक्त में भेजेगी जब वो दोनों क्लाइंट के साथ मशीन के अंदर गया था, जब इस दुनिया में कोई भी टाइम वेव नहीं आई थी, क्योंकि वहीं से वो डायनासोर के वक्त में जा सकता है। दरअसल ये वो वक्त है जब उसके क्लाइंट ने किसी बटरफ्लाई को नहीं मारा था और ना ही गलती से अपने शू के साथ वो बटरफ्लाई को हमारी दुनिया में लाया था, लेकिन ऐसा करने के लिए उसके पास मात्र 30 सेकेंड्स होंगे। सोनिया मशीन को ऑन करती है और ट्रेविस को टाइम ट्रेवल के जरिए उस वक्त में भेज देती है और वहां से स्लिंग शॉट के जरिए वो पास्ट में उस वक्त में पहुंच जाता है जहां पर ये डायनासोर को मारने वाले हैं। साथ ही अब एक और फाइनल वेव आती है, जिसके बाद सोनिया एक कैटफिश जैसी क्रिएचर में बदल जाती है। यानी कि अब धरती पर जितने भी इंसान बचे थे वो हमेशा के लिए एक कैटफिश जैसे एनिमल में बदल चुके हैं। वहीं ट्रेविस को दिखाया जाता है जो उस पल में पहुंच जाता है जहां पर ये अपने क्लाइंट्स के साथ उन डायनासोर को मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसकी गन काम नहीं कर रही। ये वाला जो ट्रेविस है वो फ्यूचर से आया है। यहाँ पर 2 ट्रेविस होते हैं। वो अपनी साथी से कहता है कि यहाँ पर हर एक चीज को रिकॉर्ड करना और प्रेजेंट में जाकर मुझे इस रिकॉर्डिंग को दे देना। वो देखता है कि उसका क्लाइंट बटरफ्लाई के ऊपर पैर रखने वाला है, तभी वो उसे रोक लेता है, जिस वजह से बटरफ्लाई नहीं मरती। उसकी साथी जिसे उसने रिकॉर्डिंग करने के लिए कहा था, वो यहाँ पर 2 ट्रेविस को देखकर हैरान हो जाती है। और अब क्योंकि उसने बटरफ्लाई को मरने से बचा लिया है, तो वो टाइमलाइन जो कि बटरफ्लाई के मरने से बनी थी वो पूरी तरह से खत्म हो जाती है। इसीलिए ट्रेविस गायब हो जाता है। ये पूरी टीम अपने वक्त में वापस लौट आती है। यहाँ की टाइमलाइन अब पहले जैसी है, लेकिन यहाँ पर जो ट्रेविस है उसे कुछ याद नहीं होता कि पास्ट में क्या हुआ था, किस तरह से उसने दुनिया को बचाया है। तभी उसकी साथी उसके पास आती है और उसे वो रिकॉर्डिंग देती है जो उसी के दूसरे रूप ने, जो कि फ्यूचर से आया था, उसने उसे देने के लिए कहा था। ट्रेविस जब उस रिकॉर्डिंग को देखता है तो उसे समझ में आ जाता है कि सोनिया ने जो कुछ कहा था बिल्कुल ठीक कहा था। सच में टाइम ट्रेवल की वजह से कोई गड़बड़ हुई थी, इसीलिए वो सोनिया के पास जाता है। सोनिया को भी कुछ याद नहीं है। वो सोनिया से कहता है कि तुमने ठीक कहा था। वो उसे वो रिकॉर्डेड फुटेज दे देता है ताकि उस फुटेज की मदद से वो सफारी प्रोग्राम को हमेशा के लिए बंद करवा दे, ताकि भविष्य में इस टाइम ट्रेवल की वजह से दुनिया में कोई गड़बड़ ना हो।